जिंदगी में मायूस कभी भी ना हो, कभी भी। हमारे यहाँ ना लोग बीमार हो जाते हैं तो परेशान हो जाते हैं, ओ खो जी अब तो मुझे जी 6 साल हो गए। ओ खुदा के बंदो, 30-30 साल कौमे में रहने वाले मरीज उठ गए। डॉक्टर जिनको लिख के दे चुके थे तुम ठीक नहीं हो सकते, शिफाएं देने वाला तो मेरा रब है, उठ के बैठ गए। मायूसी, कमजोरी, कुछ नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता, कैसे होगा, कौन करेगा, ये तो लोग कमजोर बातें करते हैं। ये डिप्रेशन और मोमिन ये अलग अलग चीजें, टेंशन और मोमिन ये अलग अलग चीजें। मुसलमान कोई लावारिस है कि टेंशन ले? रब रसूल के मानने वाले भी परेशान हुआ करते हैं। ओ हम उस रब के मानने वाले हैं जो कहते हैं कि तुम हद में ना परेशान होना कि सवेरे मिलेगा तो शाम को नहीं मिलेगा माअज़ल्लाह, और शाम को तुम्हें देखा जाएगा तो सुबह ना देखा जाएगा। तुम उस करीम के मानने वाले हो जिसे ना ऊँग आती है ना नींद आती है, हर वक्त तुम्हें देखते हैं।